दोस्तों आज मैं आपसे एक ऐसे होम रेमेडीज के बारे में बात करने जा रहा हूं जिसको पीते ही आप पुराने से पुरानी खांसी और जमे हुए बलगम को चुटकियों में खत्म कर देंगे। इसमें आपको कुछ पुदीने की पत्तियां लेना है और इसको पानी में खौलाना है। खौले हुए पानी को आप सुबह दोपहर शाम 3 टाइम इसका सेवन करेंगे। इससे आपकी खांसी और गले की सूजन खत्म हो जाएगी। पुदीने में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो गले की सूजन और खांसी को खत्म करने में मदद करते हैं। इससे आपकी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। उम्मीद करता है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब